हेलो दोस्तों, ये एक LM3886 ट्रांजिस्टर वाला 68+68 वॉट का एम्पलीफायर है जो डायरेक्ट चाइना से मैंने मंगवाया था। तो ये उसको मैंने ये कैबिनेट में उसको सेट कर दिया है। उसका एक वीडियो भी पहले बनाया हुआ है जो उसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा। उसको ऐसे मैंने उसको सेट कर दिया है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट आपको दिखाऊंगा कैसा है। तो अभी उसका मैं साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा। ये उसका कैबिनेट के आगे का लुक है, जिसमें वॉल्यूम, बास, ट्रबल सब मैंने सेट किया है। नीचे USB का कार्ड लगाया हुआ है। तो अभी उसका साउंड टेस्ट करके मैं आपको बताऊंगा।
दोस्तों, आपने ये सॉन्ग सुना, बहुत अच्छा सॉन्ग था, अभी नया नया ही है, तो उसका पिक्चर भी मैंने ये वीडियो में बताया है कौन सा वाला है। तो आपको ये LM3886 का साउंड कैसा लगा मुझे कमेंट करके दिखाना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।